गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। गुड गुड मॉर्निंग मॉर्निंग मैम। मैम। आई एम जस्ट वेटिंग फॉर द अदर स्टूडेंट्स, लेट देम कम। व्हाई दे जॉइन लेट आई डोंट नो, ऑलवेज जॉइनिंग लेट। रोल नंबर वन। यस मैम। रोल नंबर वन। रोल नंबर यस टू। मैम। रोल नंबर टू। हु इज रोल नंबर टू? एब्सेंट। रोल नंबर टू। थ्री। रोल नंबर थ्री। फोर। प्रेजेंट मैम। फाइव। रोल नंबर फाइव। सिक्स। फाइव प्रेजेंट। प्रेजेंट मैम। राजदीप, व्हाट इज योर रोल नंबर? सिक्स। सेवन। रोल नंबर सेवन। एट। प्रेजेंट मैम। नाइन। प्रेजेंट मैम। टेन। टेन। रोल नंबर टेन। एब्सेंट। इलेवन। प्रेजेंट मैम। ट्वेल्व। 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 रोल नंबर ट्वेल्व। थर्टीन। प्रेजेंट मैम। फोर्टीन। फिफ्टीन। प्रेजेंट मैम। सिक्सटीन। रोल नंबर सिक्सटीन। रोल नंबर सिक्सटीन। एब्सेंट। सेवेंटीन। प्रेजेंट मैम। 18. Present ma'am. 19. Present ma'am. 20. Present ma'am. 21. Present ma'am. 22. Present ma'am. 23. Present ma'am. 24. Present ma'am. 25. Present ma'am. 26. 27. Present ma'am. 28. Present ma'am. 39. Present ma'am. 30. Present ma'am. 31.
Present ma'am. 32. 32. Roll number 32. 33. Present ma'am. 34. 35. Ma'am. 36. Present ma'am. 37. Present ma'am. 38. Present ma'am. 39. Present ma'am. 40. Present ma'am. 41. Yes ma'am. 42. Yes ma'am. 43. Present ma'am. 44. 45. Present ma'am. 40. In these last 2 weeks, those students are absent. They will get less marks in internal. I'm saying, I'm just noting down the roll numbers and don't say then that if I get less attendance, get poor marks in internal. I'm saying. So the absent student total, roll number 2, present, roll number 12, roll number 16, roll number 32 and 34. These students are absent. So 5 students are absent today. अभी सी ए फोर मार्क्स आएगा और देखो तुम लोगों के साथ होता क्या है. जो अटेंड नहीं कर रहे हो कौन कौन एब्सेंट है आज. 2, 12, 16, 32 and 34. Thank you.
एक कौन कौन आया बाद में बोलो मैम रोल नंबर टू रोल नंबर टू अडेन रोल नंबर टू और बाद में और कौन आया 12 16 34 एंड 32 इन चारों में कोई प्रेजेंट है रोल नंबर 12 रोल नंबर 16 मैम रोल नंबर 16 प्रेजेंट मैम सो रोल नंबर 12 रोल नंबर 32 एंड रोल नंबर 34 दे आर एब्सेंट इज इट Okay, 16 I have given presents. Now today, am I audible? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Now today, I will discuss application of Schrodinger wave equation in one dimension. Application of Schrodinger wave equation in one dimension. Particle confined in a one-dimensional box. Particle confined in a one dimensional box or confined in a infinitely deep one dimensional potential well. So this is the application of Schrodinger wave equation. So particle confined in a one dimensional box or confined or the particle confined in a infinitely deep one dimensional potential well. Take pen and paper and draw it yourself. Now this is the application part of the Schrodinger wave equation. So next slide, I'm drawing the well. What is this point? This is x equal to 0. What is this point? This is x equal to L, this point. So if this is the box, if we think that is a one dimensional box, what is the length of the box? What is the length of the box? L. And here I'm plotting what? V, potential V. V is infinity here. And V also equal to infinity here. This is infinity. Where? Where it is infinity? Along y-axis. So the particle is confined within this box. This is one dimensional potential well. And what is the name given? Infinitely deep one dimensional potential well. Why it is called infinitely deep? Because at the well, say this is one well of the well and this is another well. So here the value of the potential is what? What? V value here along y-axis. What is the value? Infinity.
So particle can't jump. If one particle exists here, say one particle exists here, then it can't jump outside, because at the wall it will face infinite potential. It will face infinite potential at x equal to zero, and also it has infinite potential where it will face infinite potential at x equal to l. All okay. So the particle is trapped within this well, or particle is trapped within this box. So now what will be the energy of the particle, that what will be the wave function of the particle, that we have to know. What will be the energy and the wave function of the particle, that we have to know. Now here what I will do, now I am writing the form of the potential. So V equal to zero where? V equal to zero inside the box. Inside the box, what is the value of the potential? Zero. So V equal to zero between which? Between which? Between zero to L, value of V equal to zero. Okay. And V equal to infinity where? Where? If x is less than equal to zero, or if x is greater than equal to L. See, in all these regions, if from here it is zero value, less than zero value, in all these regions, and also at x equal to zero, what is the value of the potential? At x equal to zero and x less than zero, in all these regions, what is the value of the potential? At x equal to L and greater than L, in all these regions, what is the value of the potential? Infinity. So this is the form of the potential. If it is given, write down the form of the potential, or what is the form of the potential, may be given also in MCQ. So V equal to infinity if x less than equal to zero and greater than equal to L. So it is clear from the figure. Now what I am doing now, just a minute. जो अभी ज्वाइन करने के लिए आ रहा है ना, इन लोगों का क्लास करने का कोई भी मतलब नहीं है. मतलब ये लोग चाहता नहीं है कि वो क्लास करे, ऐसा एक अटेंडेंस के लिए आके ज्वाइन कर गए, तो ऐसा हालत भी ऐसा ही होगा. कौन आया बाद में? और देखो इश्यू देगा नेटवर्क प्रॉब्लम. कौन आया बाद में? वो ज्वाइन लेट. अरिजीत मैम, माय नेट इज टू स्लो मैम. सो आई टोल्ड, दिस इज द जनरल एक्सक्यूज ऑफ ऑल द स्टूडेंट्स. हैव यू डन माय क्लासेस इन सैटरडे एंड संडे एंड मंडे? यस मैम. मैम टुडे फ्रॉम मॉर्निंग द नेट इज टू स्लो मैम. ओके, सो व्हाटएवर आई डिस्कस्ड टेक फ्रॉम द वीडियो. सो इन द साइट इट इज नॉट गिवन एक्चुअली, बिकॉज़ आई एम डूइंग हियर इन व्हाइट बोर्ड. You will not get this one. So this is the value of the potential. Understand? So this is the form of the potential. The particle is confined in what is it? What is your roll number? What is your roll number? I don't know what is the problem. Now we have to find out the Schrodinger wave equation for that particle. The Schrodinger wave equation in one dimension, what is the form? Time independent. Say. Say, what is the form? Del 2 by del x square of psi x plus 2m by del 2 del 2 by del x by del x square plus 2m by h cross square. Then e minus
Vx, then psi. Psi x. So psi actually in bracket you can write x. Psi x equal to 0. So you can write this. Okay. Now inside the well, what is the value of the potential V? Inside the well, what is the value of the potential V? Zero. It is zero. So what I will write? So particle where exists? The particle where it is existing? Particle exists inside the box. One dimensional box. So wave function will also exist. Particle ke andar, box ke andar particle hai, matlab uska wave function hai. Theek hai? But inside the well, potential ka value zero hai. So equation, kaun sa equation mein convert hoga bolo? D2 psi x by dx square plus 2m by h cross o square e, then psi x equal to 0. Theek hai? Samajh mein aaya hai nahi aaya? Yes ma'am. Aa gaya? Dekho, abhi ye jo 2m e by h cross o square hai, ye term ko hum k square likh rahe hai. What I am writing? This term as k square. What? इसको हम k स्क्वायर से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है? तो इक्वेशन क्या बचा? d2 psi x by dx square plus, बोलो क्या होगा? k स्क्वायर psi x equal to 0. k स्क्वायर क्या है? 2me by h cross square. बोलो तो क्यों लिखे ये? k स्क्वायर equal to ये क्यों हम लिखे? बोल सकते हो? देखो यहां से क्या निकलता है, e इक्वल टू h क्रॉस स्क्वायर k स्क्वायर बाय 2m होता है या नहीं होता है? यहां से ये आता है या नहीं आता है, बोलो जल्दी बोलो. यस मैम. आता है तो, और बोलो h क्रॉस k क्या है? h क्रॉस k चीज क्या है, बोलो जल्दी बोलो. मैम p मोमेंटम, p स्क्वायर बाय 2m. तो आया क्यों हम k स्क्वायर का 2m e / h क्रॉस स्क्वायर लिए? समझ में आ गया? सो नाउ ये जो है, देखो ये है डिफरेंशियल इक्वेशन, इसको सॉल्व करना होगा. सॉल्व करने के बाद उसका सॉल्यूशन क्या होगा वो देख के बताओ. psi x क्या है उसका, बोलो. व्हाट इज psi x? psi x इज द सॉल्यूशन ऑफ दिस सेट डिफरेंशियल इक्वेशन. अभी psi x को मुझे निकालना है, मतलब यहां से क्या निकालना है psi x. So I'm taking let psi x, देखो एक differential equation है जो है, इसका trial solution method होता है, solution निकालने के लिए different method होता है. तो I am taking the trial solution method. What is the method? A cos kx plus B sin kx. हम इधर लिख रहे हैं, हम ले रहे हैं कि psi x इसका solution है. हम लिख रहे हैं A cos kx plus B sin kx. Let what? Psi x is the solution. Psi x is the trial solution. Let this is the trial solution of the state differential equation. What is this? Psi x equal to a cos kx plus b sin kx. समझ में आ गया? अभी दो बाउंड्री कंडीशन लिख रहे हैं. कौन सा बाउंड्री कंडीशन लिख रहे हैं? At x equal to 0, wave function 0 है, ठीक है? Also at x equal to L, this is second condition, wave function is 0. नाउ ये दोनों कंडीशन इधर पुट करो, जल्दी जल्दी बोलो. फर्स्ट कंडीशन पुट करे तो क्या होगा, बोलो. फर्स्ट कंडीशन पुट करेंगे तो क्या होगा, जल्दी बोलो. हाँ बोलो, बोले तो बोलो क्या होगा फर्स्ट कंडीशन पुट करने से. क्या है कांस्टेंट का वैल्यू हमें जो करना है, सुनो. ये हुआ सॉल्यूशन, ए और बी दोनों कांस्टेंट का वैल्यू निकालना है, पुट कर देना है और वेव फंक्शन मिल जाएगा. बोलो फर्स्ट कंडीशन पुट करने से क्या आया एक कांस्टेंट का वैल्यू? ए इक्वल टू 0. हाँ ए इक्वल टू 0 आ गया, ठीक है. ए इक्वल टू 0 होने के बाद साई एक्स क्या बचा बोलो? बी साइन के एक्स. तो साई एक्स हुआ बी साइन के एक्स, इधर लिख रहे हैं. साई एक्स हुआ क्या हुआ? बी साइन के एक्स. देखो बी साइन के एक्स हो गया साई एक्स का वैल्यू. अभी सेकेंड वाला कंडीशन पुट करो, कौन सा? एट एक्स इक्वल टू एल साई एक्स इक्वल टू 0. बोलो साई एक्स इक्वल टू 0 एट एक्स इक्वल टू एल, तो क्या होगा? साइन के एल
समझ में आया? इज इट क्लियर? यस मैम। तो अभी एक देखो, ये दोनों टर्म का है, ये भी जीरो हो सकता है, ये भी जीरो हो सकता है ना। लेफ्ट हैंड साइड जीरो है, मतलब बी भी जीरो हो सकता है, साइन के एल भी जीरो हो सकता है, बट बी जीरो हो सकता है क्या? बोलो तो। नहीं, क्योंकि ऑलरेडी देखो हम सॉल्यूशन ये लिए है, ए कॉस के एक्स प्लस बी साइन के एक्स, ए तो ऑलरेडी जीरो है, ए ऑलरेडी जीरो है, बट बी भी जीरो हो गया तो क्या होगा? साइन एक्स का वैल्यू क्या होगा? जीरो। ऑलरेडी जीरो है, बी भी जीरो हो गया तो साइन एक्स का वैल्यू जीरो हो जाएगा, तो ऐसा तो होगा नहीं, क्योंकि इनसाइड द वेल द पार्टिकल एग्जिस्ट, तो पार्टिकल स्ट्रैप इनसाइड द वेल, सो पार्टिकल कांट गो आउटसाइड, सो पार्टिकल रहेगा वेल के अंदर, तो उसका वेव फंक्शन भी रहेगा, तो वेव फंक्शन रहेगा तो साई एक्स का वैल्यू जीरो नहीं होगा, तो दिस इज द रीजन बी कांट बी जीरो। ओके, सो व्हाट इज जीरो हियर, टेल मी, साइन के एल इक्वल टू जीरो, तो हम इसको साइन एन पाई लिख सकते हैं, साइन के एल इक्वल टू जीरो, इसको हम साइन एन पाई लिख सकते हैं। जानते हो तो साइन एन पाई इक्वल टू जीरो होता है। यस मैम। यस मैम। तो के का वैल्यू क्या है बोलो, क्या है के का वैल्यू? हाँ, तो अभी इसमें आओ, साई एक्स इक्वल टू क्या हुआ बोलो, बी साइन एन पाई बाई क्या एल, साथ में एक्स। समझ में आया नहीं आया? यस मैम। आ गया। अभी हम एक दिन नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट निकालने के लिए बोले थे, निकाले थे नॉर्मलाइजेशन कंडीशन। अभी देखो, द पार्टिकल मस्ट बी समवेयर विद इन द वेल, सो दिस साई इज नॉर्मलाइज्ड, नाउ फाइंड आउट दिस नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट, कैसे निकालोगे बोलो? इंटीग्रेशन ऑफ माइनस इंफिनिटी टू इंफिनिटी। हाँ, तो बट ये इधर क्या होगा, जीरो टू एल होगा, क्या होगा? जीरो टू एल। हाँ, तो उसके बाद क्या करोगे, बी स्क्वायर साइज टू साइज, तो यस मैम, साइज टू साइज डीएक्स इक्वल टू वन, तो क्या पुट करोगे बोलो, बी स्क्वायर को बाहर निकाल दो, देखो इमेजिनरी कुछ भी नहीं है, तो होगा क्या, इसका स्क्वायर हो जाएगा, तो देखो साइन स्क्वायर एन पाई एक्स बाई एल देन डीएक्स इक्वल टू वन, इधर एक टू करो, सॉरी इधर एक बी बाई टू कर लो और अंदर टू कर लो, क्यों टू करोगे बोलो? फॉर्मूला ऑफ टू साइन स्क्वायर, सो वन माइनस का कॉस में चले जाओगे है ना, तो बी स्क्वायर बाई टू क्या होगा, इधर वन माइनस कॉस टू एन पाई एक्स बाई एल है कि नहीं? yes, ma'am. ठीक है, तो इधर से देखना, ये जो टर्म होगा ना, ये टर्म नहीं रहेगा, ये टर्म जीरो हो जाएगा, पुट पुट करो लिमिट, कुछ भी इंटीग्रेशन करो, बचेगा ये फर्स्ट वाला टर्म से, क्या बचेगा? फर्स्ट वाला टर्म बचेगा, यहां से एक्स आएगा, ठीक है, मतलब एल आ जाएगा, एल आएगा, तो क्या आया बोलो, तो इधर से हम कर रहे हैं, तो क्या आया, बी स्क्वायर बाई टू, उसके बाद एल एल इक्वल टू व्हाट, वन वन, तो बी स्क्वायर, बी का वैल्यू क्या हुआ, आया? यस मैम। ये हम कराए थे ना एक बार? यस मैम। हाँ, उधर एन का वैल्यू वन था, तो अभी b का वैल्यू आ गया रूट ओवर टू बाई एल, तो अभी पुट कर दो, देखो b का वैल्यू निकल गया इधर से, सो वेव फंक्शन क्या हुआ बोलो, रूट ओवर टू वाई बाई एल साइन एन पाई एक्स बाई एल, क्या हुआ, ये वेव फंक्शन ऑफ द पार्टिकल, अभी n का वैल्यू वन, ये हुआ ग्राउंड स्टेट, ये हुआ ग्राउंड स्टेट वेव फंक्शन, तो साई वन क्या हुआ बोलो, रूट ओवर टू बाई एल साइन पाई एक्स बाई एल, ये हुआ ग्राउंड स्टेट वेव फंक्शन, एन इक्वल टू टू क्या होगा बोलो, एन इक्वल टू टू क्या होगा बोलो, फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट,
उसके लिए साई टू क्या होगा? बोलो बोलो, कोई एक बोलो, जल्दी बोलो. साइन 2πx/L. तो साई थ्री एन इक्वल टू थ्री सेकेंड एक्साइटेड स्टेट वेव फंक्शन क्या होगा? रूट 2πL साइन 3πx/L. 3πx/L. तो देखो अभी ये जनरली ये है सॉल्यूशन, ठीक है, जो डिफरेंशियल इक्वेशन था उसका सॉल्यूशन ये है. मतलब देखो हम पहले जा रहे, ये जो डिफरेंशियल इक्वेशन था तुम्हारा, ये तो पोटेंशियल था, पोटेंशियल का फॉर्म था, इसके अंदर एक पार्टिकल है अंदर, उसका वेव फंक्शन क्या होगा? उसका वेव फंक्शन होगा इनफाइनाइटली डीप वन डायमेंशनल पोटेंशियल वेल के अंदर जो होगा, उसका वेव फंक्शन ये होगा रूट ऑफ 2πL साइन एन पाई एक्स बाई एल. एन इज द क्वांटम नंबर. ग्राउंड स्टेट हो तो एन इक्वल टू वन, फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट हो एन इक्वल टू टू, सेकंड एक्साइटेड स्टेट एन इक्वल टू थ्री, देन नेक्स्ट एन इक्वल टू फोर, इन दिस वे तुम लोगों को मिलेगा. तो वेव फंक्शन निकल गया. ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट देख के रखो. साइन एन पाई एक्स बाई एल रूट ऑफ 2πL साइन एन पाई एक्स बाई एल. बोला जाएगा कि ग्राउंड स्टेट वेव फंक्शन इज, ऑप्शन दिया गया, तो क्या करोगे? इनका वैल्यू वन करोगे. अभी इसका एनर्जी क्या होगा? एनर्जी हम क्या लिखे थे बोलो? E इक्वल टू बोलो h क्रॉस स्क्वायर k स्क्वायर बाय 2m. ये जानते हो या नहीं जानते हो? यस मैम. k का वैल्यू हम क्या प्रूफ किए? अच्छा h का वैल्यू बताओ. h क्रॉस मतलब क्या है? h बाय 2π है तो h क्रॉस स्क्वायर है, तो हम क्या करें? हुआ हुआ नहीं हुआ? यस मैम. और के का वैल्यू क्या है? क्या जस्ट हम प्रूफ किए? ये सब याद में रखो, कब एमसीक्यू में कौन सा चीज चला है पता नहीं. के इक्वल टू एन पाई बाई एल. तो के का वैल्यू हम क्या लिखे बोलो? एन स्क्वायर पाई स्क्वायर बाई एल स्क्वायर. समझ में आया मैम? यू हैव मिस्ड एम. हाँ एक एम होगा, ठीक है करो. एक मिनट, एम साथ में है नीचे, अब एम यहाँ पर लिख दे. तो क्या हुआ बोलो? हुआ हुआ ये, तो ये हुआ पार्टिकल का एनर्जी का एक्सप्रेशन. क्या हुआ बोलो? न्यूमेरिकल आएगा इससे? न्यूमेरिकल आ सकता है, ऐसे भी आ सकता है, कुछ भी, बहुत इंपॉर्टेंट है. E का एक्सप्रेशन क्या है? एन स्क्वायर ए स्क्वायर बाई एट एम एल स्क्वायर. बोलो ग्राउंड स्टेट एनर्जी क्या है पार्टिकल का? एच स्क्वायर बाई एट एम एल स्क्वायर. ई वन मतलब क्या? कौन सा स्टेट? ग्राउंड स्टेट एनर्जी क्या होगा? h स्क्वायर बाय 8 ml स्क्वायर. e2 क्या होगा? e2 मतलब n इक्वल टू 2, मतलब h स्क्वायर एक्साइटेड स्टेट. क्या होगा एनर्जी बोलो? क्या 4h स्क्वायर बाय 2 ml स्क्वायर. 8 ml स्क्वायर, ठीक है. E3 क्या होगा? 9 a square divided by 8 ml square, ठीक है ठीक है. Yes ma'am. तो देखो the energy levels are quantized, यही हम show करना है हमें. मानो ये सब energy levels है. हाँ ये है n equal to 1, n equal to 2, n equal to 3, ऐसा है. तो इधर E1 है, ये E2 है, ये E3 है. तो E1, E2 कितना है? E1 के ऊपर कितना है बोलो? तो E2 इसको रिलेट करे तो क्या होगा? E2 इक्वल टू व्हाट? 4E1 बोलो. क्या है बोलो? 1 टू 4E1. 4E1 मतलब
देखो मतलब E1 और 4E1 के बीच में कुछ एनर्जी है, मतलब ये ग्राउंड स्टेट का एनर्जी है E1 और फर्स्ट एक्साइटेड का एनर्जी कितना है 4E1 और E1 और 4E1 के बीच में कुछ एनर्जी है नहीं है, मतलब यही एनर्जी लेवल आर क्वांटाइज्ड इन नेचर, जो है डिस्क्रीट एनर्जी लेवल्स आर डिस्क्रीट इन नेचर, मतलब एक एक यहां से कि फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट से सेकंड एक्साइटेड, मानो यहां पर 10 ईवी एनर्जी चाहिए है और इधर का एनर्जी है 40 ईवी से आई एम नॉट गिविंग वन एग्जांपल, सो इधर से इधर को जाने के लिए कितने एनर्जी चाहिए बोलो, इस स्टेट में जाने के लिए एक्स्ट्रा 30 ईवी एनर्जी चाहिए है ना, तो तुम 30 ईवी से मानो तुम 29 ईवी दे दिए तो इधर से इधर का ट्रांजिशन होगा 29 ईवी से, नो मैम। तो ये है पर्टिकुलर एनर्जी लेवल, हर एक एनर्जी लेवल है जो पर्टिकुलर एनर्जी होता है, ठीक है, तो एनर्जी लेवल है क्वांटाइज्ड ये नेचर, ये शो करना है बी इंपॉर्टेंट दिस इज न्यूमेरिकल के लिए, इसको तो जितना इंपॉर्टेंट देना इंपॉर्टेंट लिख के रखो, ये है ग्राउंड स्टेट, ये फॉर्मूला एकदम इंपॉर्टेंट डाल के रखो इसको VVI, हाँ बहुत इंपॉर्टेंट, और वेव फंक्शन को भी इंपॉर्टेंट देके रखो इसको वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। सो ये हुआ एप्लीकेशन ऑफ द श्रोडिंगर वेव इक्वेशन आ गया, एनर्जी से यहाँ से न्यूमेरिकल आता है, ठीक है, फाइंड आउट द ग्राउंड स्टेट एनर्जी, फाइंड आउट द फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट एनर्जी, इसके लिए क्या होगा एल का वैल्यू बताया जाएगा, एल का वैल्यू बताया जाएगा एंगस्ट्रॉम में हो नैनोमीटर में हो कुछ भी हो, एच का वैल्यू ठीक से पुट करोगे, एम का वैल्यू ठीक से पुट करोगे, इलेक्ट्रॉन हो तो क्या होगा क्या नहीं होगा मास दिया जाएगा, ये तुम लोगों को ठीक से पुट करना है, समझ में आया, मतलब इसके ऊपर डिपेंड करता है। तो ये दो हो गया, अभी देखो और एक चीज है जो हमें बताना है, एक ऐसे हम ड्रॉ कर सकते वेव फंक्शन, देखो ये है साई वन, ये है साई टू, ये है साई थ्री, ये है साई फोर, ठीक है, ये एन इक्वल टू वन, एन इक्वल टू टू, एन इक्वल टू थ्री, एन इक्वल टू फोर, ये जान सकते हो ग्राउंड स्टेट है, ये फर्स्ट, ये सेकंड, ये थर्ड। वेव फंक्शन मानो ये पॉइंट कौन सा है x इक्वल टू जीरो और ये पॉइंट है x इक्वल टू एल, ये बॉक्स के अंदर है, ठीक है, तो ये है टोटल एल लेंथ, तो तुम्हारा वेव फंक्शन साई वन मतलब कौन सा स्टेट का वेव फंक्शन बोलो, साई वन मतलब कौन सा स्टेट का वेव फंक्शन, ग्राउंड स्टेट वेव फंक्शन, तो हम थोड़ा सा ग्राउंड वेव फंक्शन को लिख लेते हैं, साई वन इक्वल टू व्हाट रूट ओवर टू बाई एल साइन पाई एक्स बाई एल, इनका वैल्यू वन हो गया है, ठीक है, तो हम देखेंगे एक्स के ऊपर कैसे साई डिपेंड करता है, साई वन अभी x का वैल्यू जीरो पुट करो तो साई वन का वैल्यू कितना होगा बोलो तो, हाँ x का वैल्यू जीरो हो तो साई वन क्या होगा जीरो, का वैल्यू l हो तो साई वन कितना होगा साइन पाई रूट टू बाय जीरो, जो बोला है ना रूट टू बाय, सोचो तुम्हारा हाल कैसा है, जीरो जीरो जीरो, ठीक है, देखो हर एक के साथ एक ग्राउंड स्टेट हो फर्स्ट एक्साइटेड हो सेकंड एक्साइटेड हो सभी के साथ रूट ओवर टू बाय एल एक टर्म है, वो तो कांस्टेंट टर्म है वो तो रहेगा ही, पर कौन वेरी कर रहा है ये साइन टर्म वेरी कर रहा है, कौन वेरी कर रहा है ये साइन टर्म, कभी ये पाई एक्स हो रहा है सेकंड एक्साइटेड में ये टू पाई एक्स होगा तो इसके ऊपर वेरी करेगा, तो ये टर्म को हम कंसिडर नहीं कर रहे क्योंकि हमें ग्राफ ड्रॉ करना है, ठीक है, अभी हम x इक्वल टू एल बाई टू कर दे तो बोलो तो साई वन क्या होगा मैक्सिमम होगा या क्या होगा बोलो, साइन पाई बाई एक्स का वैल्यू क्या होगा बोलो, पाई एक्स बाई एल एट एक्स इक्वल टू एल बाई टू मैक्सिमम मैम वन मैक्सिमम होगा क्योंकि साइन क्या होगा बोलो साइन पाई बाई टू होगा, ठीक है, तो मतलब ये हुआ मैक्सिमम हुआ, तो मतलब एल बाई टू मतलब मिडिल ऑफ द बॉक्स, मिडिल ऑफ द बॉक्स में वेव फंक्शन क्या होता है बोलो, वेव फंक्शन क्या होगा मिडिल ऑफ द बॉक्स में, वेव फंक्शन क्या होगा ये तो वेव फंक्शन मैक्सिमम होगा, ठीक है, तो हम एक ग्राफ ड्रॉ कर रहे हैं, देखो एक्स इक्वल टू जीरो में साई का वैल्यू क्या बोले थे, पता नहीं क्लासे अच्छे एक
ओ बोलो x इक्वल टू जीरो में साई वन का वैल्यू क्या था? ये रेफरेंस जो पॉइंट है ना, रेफरेंस लाइन को हम जीरो ले रहे हैं, इसको जीरो लाइन ले रहे हैं, ठीक है। और x इक्वल टू एल में साई वन क्या था बोलो? जीरो। ये है x इक्वल टू एल बाई टू, मिडल ऑफ द बॉक्स। इसमें साई वन का वैल्यू क्या होगा बोलो? मैक्सिमम और मिनिमम? मैक्सिमम। तो इसको हम मैक्सिमम वैल्यू को हम इधर ले रहे हैं, ठीक है। तो हम ऐसे इसको ज्वाइन कर सकते हैं, ऐसा होगा नेचर ऑफ द ग्राफ। तो कोई भी पॉइंट बीच में लो, एल बाई फोर लो और पुट करो वैल्यू वैल्यू कुछ भी, तो ऐसा मिलेगा। समझ में आ गया? तो ये होगा नेचर ऑफ द वेव फंक्शन साई वन। तो बोला जाएगा एमसीक्यू में कहां पर साई वन मैक्सिमम होता है बोलो? मिडिल ऑफ द बॉक्स। ओके, अभी बोलो तो साई टू का स्केच कैसा होगा? साई टू का स्केच ऐसा होगा, ऐसा होगा स्केच। ये हुआ नहीं मुझे, रुको रुको। ये होगा साई टू का स्केच, कैसे होगा हम बता रहे, बोलो जल्दी जल्दी बोलो। साई टू का वैल्यू क्या है? रूट ऑफ बाई एल साइन बोलो, सेम ही होगा। साई टू इक्वल टू जीरो वेयर एट एक्स इक्वल टू जीरो है कि नहीं है बोलो? एट एक्स इक्वल टू एल साइन टू पाई का वैल्यू भी जीरो है। तो ये तो हो गया, पर मिडिल ऑफ द बॉक्स में क्या होगा बोलो? तो एल बाई टू हुआ एक्स का वैल्यू मिडिल ऑफ द बॉक्स, तो साई टू का वैल्यू क्या होगा? L by 2 पुट करो इधर, तो साई टू का वैल्यू क्या होगा? साइन टू पाई एक्स बाई एल, एल एल कटेगा साइन पाई होगा, बता नहीं पा रहे हो क्या होगा साइन? साइन पाई, साइन पाई का वैल्यू क्या है? जीरो। जीरो। तो साई टू का वैल्यू क्या होगा? जीरो। जीरो। ठीक है, अभी देखो ये हम आ रहे, क्यों हम ये ड्रॉ किए हम बता रहे तुम्हें। तो कहाँ गया मेरा ड्राइंग? ड्राइंग गया क्या माँ? इधर। हाँ देखो साई टू इधर जीरो है, ये पॉइंट हम निकाले, ये पॉइंट हम निकाले, और बीच वाला पॉइंट में साई टू का वैल्यू क्या है? जीरो। जीरो। तो देखो साई वन और साई टू के बीच में डिफरेंस क्या है? मिडिल ऑफ द बॉक्स में साई वन क्या है? मैक्सिमम। क्या है वेव फंक्शन? जीरो। जीरो है। अभी देखो ये कौन सा पॉइंट है? ये वाला पॉइंट एल बाई फोर क्या है बोलो? ये एल बाई टू तो है, तो ये कौन सा पॉइंट है बोलो? एल बाई फोर। एल बाई फोर। एल बाई फोर है ये पॉइंट। अभी एल बाई फोर हम पुट कर दे तो एल बाई फोर, हाँ अभी एक्स इक्वल टू एल बाई फोर पुट करो तो बोलो तो साई टू का वैल्यू क्या होगा? ये टर्म तो है रूट ओवर टू बाई एल, इसके साथ तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्या होगा मतलब एल बाई फोर, इधर एल बाई फोर पाई बाई टू, मतलब साइन क्या हो रहा है इस, यहाँ से साइन पाई बाई टू दिखा रहा है, मतलब क्या होगा बोलो फिर से? मैक्सिमम। मतलब मैक्सिमम होगा ना? मैक्सिमम। मैक्सिमम होगा मतलब, इसीलिए हम इसको ड्रॉ किए, इधर इधर हम किए पॉइंट, ये वाला पॉइंट, ठीक है। So at L by 4 for psi equal to for psi 2 for n equal to 2 इधर maximum है, पर middle of the box में क्या है? Zero value है। वैसे ही एक point इधर लोगे तो ये देखो देखना इधर मिलेगा, तो ऐसा देखो ऐसा remember करने के लिए याद में रखो, इधर देखो one loop होता है, इधर कौन सा loop होता है? इधर two loops for psi 2, how many loops you are getting? Two. For psi 3 how many loops you will get? इधर क्या मिलेगा? इधर चार मिलेगा, ठीक है। इधर हाउ मेनी लूप इन फॉर साइड? फोर। फोर। ओके, तो इन दिस वे यू कैन स्केच द वेव फंक्शन। अभी प्रोबेबिलिटी के ऊपर आओ, हम प्रोबेबिलिटी कर रहे हैं, ठीक है। प्रोबेबिलिटी देखो, नीचे का पोर्शन तो नहीं होगा, प्रोबेबिलिटी मॉड वैल्यू है। तो हम बोले ग्राउंड स्टेट में प्रोबेबिलिटी ऑफ मूविंग द पार्टिकल क्या होगा? मिडिल ऑफ द बॉक्स क्या होगा बोलो?
In the middle of the box, the probability key mod psi 1 square, either probability key mod psi 2 square, either probability key mod psi 3 square. तो क्या होगा बोलो ये साई वन है ये हुआ प्रोबेबिलिटी मिडिल ऑफ द बॉक्स मिडिल ऑफ द बॉक्स में प्रोबेबिलिटी क्या होगा बोलो दिख रहा है तो हाँ मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइंडिंग द पार्टिकल क्या है मैक्सिमम फॉर ग्राउंड स्टेट द प्रोबेबिलिटी आता है ये आता था पहले 3 मार्क्स 4 मार्क्स के लिए दिया जाता था बोला जाता था क्या है प्रोबेबिलिटी द प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइंडिंग द पार्टिकल इज मैक्सिमम वेयर फॉर ग्राउंड स्टेट वेयर प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइंडिंग द पार्टिकल एल बाई टू एट द मिडिल ऑफ द बॉक्स ठीक है और नेक्स्ट के लिए देखो हम प्रोबेबिलिटी ले रहे हैं इसलिए ऐसा कर रहे हैं नीचे वाला पोर्शन हम नहीं लिए मॉड साई टू है नीच वाला पोर्शन ऊपर में कर दो बट हियर व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइंडिंग द पार्टिकल मिनिमम 0 0 0 ठीक है तो ऐसे और देखो इधर भी है प्रोबेबिलिटी मैक्सिमम कहां पर है सेकंड ग्राउंड स्टेट फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में L by 4 में इधर भी ये L by 2 प्लस अगेन दिस इज 3L by 4 मैक्सिमम सो ये क्वेश्चन तुम प्रोबेबिलिटी करोगे तो ऐसा ऐसा स्केच आएगा हाँ तीन और उसके वाला जो ऊपर में होगा चारों होगा चारों ऊपर ये मॉड साई 3 स्क्वायर है ये मॉड साई 4 स्क्वायर है और n इक्वल टू 0 n इक्वल टू 1 n इक्वल टू 2 n इक्वल टू 3 सॉरी नॉट n इक्वल टू 0 नॉट पॉसिबल दिस इज x इक्वल टू 0 व्हाट आई हैव रिटन जस्ट So this is x equal to 0. This is x equal to 0. This is x equal to L. This is n equal to 1 here. This is n equal to 2. This is n equal to 3. This is n equal to 4. समझ में आया? तो आज हो गया पार्टिकल कन्फाइंड इन ए वन डायमेंशनल पोटेंशियल वेल तो क्या हम फाइंड आउट करके बोलो आज क्या किए आज क्या निकाले बोलो Schrödinger इक्वेशन टाइम डिपेंडेंट Schrödinger इक्वेशन फॉर ए पार्टिकल कन्फाइंड इन ए इनफाइनाइटली डीप वन डायमेंशनल पोटेंशियल वेल वो क्या होगा वो हम निकाले उसके बाद उस वेव फंक्शन को हम सॉल्व किए सॉल्व कौन से मेथड में किए ट्रायल सॉल्यूशन मेथड ठीक है दोनों कांस्टेंट लिए ए बी वेव फंक्शन को हम लिखे साई इक्वल टू वॉट ए कॉस के एक्स प्लस बी साइन के एक्स ऐसे किए और उसके बाद डिफरेंट कंडीशन पुट करके ए और बी दोनों का वैल्यू निकाले ठीक है और उसके बाद सामने जो था बी उसका कैसे हम वैल्यू निकाले बोलो कौन सा मेथड से पुटिंग द विच कंडीशन कॉन्स्टेंट बी का वैल्यू निकाले पुटिंग द विच कंडीशन टेल मी माइनस माइनस इनफिनिटी टू प्लस इनफिनिटी साइज का साइज dx इक्वल टू 1 व्हिच कंडीशन व्हाट इज द नेम नॉर्मलाइजेशन यस सो यूजिंग दैट आई हैव फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ b सो फाइनली द वेव फंक्शन इज साइज इक्वल टू व्हाट साइज x इक्वल टू रूट ऑफ 2 बाय l sin n पाई x बाय l n इज द क्वांटम नंबर n के ऊपर डिपेंड करके साइज का वैल्यू डिफरेंट डिफरेंट होगा साइज 1 साइज 2 साइज 3 साइज 4 ऐसे होगा साइज 1 मींस ग्राउंड स्टेट साइज 2 मींस फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट इन दिस वे साई वन का वैल्यू हम निकाले हैं साई वन साई टू साई थ्री साई फोर ठीक है और उसके बाद उसके एनर्जी निकाले एनर्जी क्या है h cross square पर k square by 2m तो k का वैल्यू क्या है क्या प्रूफ किया बोलो आज k का वैल्यू क्या था n pi by l k equal to n pi by l so what is the energy ultimately that is proved that is n square a square divided by 8m square so इधर से भी putting n equal to 1 2 3 4 we will get different energy value of the different energy states e1 means what is the energy of the ground state e2 means energy of the first excited state in this way and we have proved also that the energy values are discrete in nature the energy levels are quantized because we are getting not the continuous energy we are getting some gap between e1 and e2 and e3 in this way so I told you that is this expression is very important in exam it is given the ground state energy for the particle confined in a one dimensional box is aisa deke diya jayega
एन स्क्वायर का ग्राउंड स्टेट मतलब एन का वैल्यू वन, सो ए स्क्वायर डिवाइडेड बाई एट एम स्क्वायर, ये होगा आंसर। ये फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट के लिए दिया जाए तो क्या होगा बोलो, एनर्जी फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट के लिए क्या होगा एनर्जी, बोलो बोलो। एच स्क्वायर बाई एट एम स्क्वायर, सिर्फ एच स्क्वायर, एन का वैल्यू गायब हो गया। ग्राउंड स्टेट में एक्साइटेड स्टेट के लिए एन इक्वल टू टू, ये याद रखो, एन इक्वल टू जीरो पॉसिबल नहीं है, एन इक्वल टू जीरो पॉसिबल नहीं है तो एनर्जी तो सभी टाइम जीरो हो जाएगा, एन इक्वल टू जीरो पॉसिबल ही नहीं है तो ग्राउंड स्टेट ही एन इक्वल टू वन से होता है। तुम सोच रहे हो फास्ट एक्साइटेड उधर भी फास्ट है तो एन का भी वैल्यू हम फास्ट लगा देंगे, वन लगा देंगे तो जीरो मिल जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया डिफरेंट, और ये है स्केचिंग ऑफ वेव फंक्शन, इट इज द स्केचिंग ऑफ प्रोबेबिलिटी। सो इफ इट इज गिवन द प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइंडिंग द पार्टिकल इज मैक्सिमम एट x इक्वल टू सम वैल्यूज दिया जाएगा फॉर ग्राउंड स्टेट l बाई टू l बाई थ्री l बाई सिक्स लाइक दिस, तो व्हाट वेयर इट इज मैक्सिमम द प्रोबेबिलिटी l बाई टू x इक्वल टू एट द मिडिल ऑफ द बॉक्स, ठीक है। l बाई टू ये भी लैंग्वेज भी हो सकता है एट द मिडिल ऑफ द बॉक्स। तो ये सब आज हो गया, और ये न्यूमेरिकल एकदम आता है, ठीक है। और जो थ्री डायमेंशन है वो थोड़ा सा ही बचा है, एक वन डायमेंशनल एप्लीकेशन ऑफ द श्रोडिंगर वेव इक्वेशन हम करा दिए, और थ्री डायमेंशन में ऐसे सिमिलरिटी है एकदम, हम डायरेक्टली एकदम वेव फंक्शन लिख डालेंगे उसका, ठीक है। वेव फंक्शन ऑफ द पार्टिकल कन्फाइन इन अ थ्री डायमेंशनल बॉक्स ये है, और एनर्जी ऑफ द पार्टिकल कन्फाइन इन अ थ्री डायमेंशनल बॉक्स, आज जो किए वन डायमेंशनल बॉक्स, कल जो करेंगे वो थ्री डायमेंशनल बॉक्स, थोड़ा सा बताएंगे और खत्म हो जाएगा। उधर एक डीजेनरेसी एक फैक्टर आएगा वो हम डिस्कस कर देंगे, और उसका एनर्जी और वेव फंक्शन उसमें आधा, मतलब कल जो होगा आधा आधा क्लास में एक क्वांटम खत्म हो जाएगा, कल से हम स्टैटमैक स्टार्ट करेंगे। में आया, ठीक है। हेलो स्टूडेंट्स, आर यू लिसनिंग? यस मैम। हाँ, तो कोई भी एब्सेंट नहीं होना कल, कोई भी एब्सेंट नहीं होना क्योंकि कल हम स्टैटमैक कराएंगे, और स्टैटमैक का एक लेक्चर मिस हो गया मतलब तुम्हारा पूरा का पूरा स्टैटमैक चला जाएगा। समझ में आया? तो थोड़ा सा ही बचा है, तो हम जैसे इसमें डिराइव किए ना आज तुम्हारा वन डायमेंशनल एप्लीकेशन ऑफ द श्रोडिंगर वेव इक्वेशन, वन डायमेंशनल बॉक्स में अंदर हो तो, और दोनों दो टर्म आता है जो पार्टिकल कन्फाइन इन ए वन डायमेंशनल बॉक्स, और होता है पार्टिकल कन्फाइन इन ए इनफाइनाइटली डीप वन डायमेंशनल पोटेंशियल वेल, ठीक है। तो ये दोनों टर्म एक जैसा ही है, मतलब सेम चीज है, कंडीशन सेम ही है। तो उसके लिए वेव फंक्शन क्या होगा, एनर्जी हो क्या होगा, ये सब डिस्कस कर दिए हैं, और जो जो पोटेंशियल का फॉर्म वो भी हम लिख दिए हैं इसमें, और इसका एक लिंक क्रिएट करके हम तो डाल ही देंगे, उसके बाद तो तुम लोग पीडीएफ बना ही लेते हो उसका। तो पोटेंशियल का फॉर्म क्या है वो भी देखो, एमसीक्यू में आ सकता है, इस बार तो क्या आएगा क्या नहीं आएगा कुछ भी पता नहीं, तो पोटेंशियल का फॉर्म भी याद में रखना, ठीक है। तो और कल जो करेंगे, ऐसा एक थ्री डायमेंशनल बॉक्स होगा, उसके अंदर एक पार्टिकल होगा, उसके लिए एनर्जी क्या होगा, वेव फंक्शन क्या होगा, उसके लिए हम अब डिराइव नहीं करेंगे उसको, अभी जस्ट सिमिलरिटी लिख के लिख देंगे, और उसके बाद डीजेनरेसी डिस्कस करेंगे, तो खत्म हो जाएगा कल का हाफ क्लास में 10-15-20 मिनट में वो खत्म क्वांटम, और उसके बाद स्टैटमैक कल से स्टार्ट कर देंगे। और कल कोई भी एब्सेंट नहीं होना स्टैटिस्टिकल मैकेनिक्स के लिए, कोई भी नहीं, क्योंकि नेक्स्ट उसका स्टैटिस्टिकल मैकेनिक्स भी समझ में नहीं आएगा। समझ गए सभी लोग? ओके, आज जो पढ़ाई समझ में आया? यस मैम। ठीक है, चलो तो क्लास को हम लीव कर रहे हैं, तुम लोगों का भी और भी क्लास क्लास है इसके बाद, है ना? यस मैम। ये सब हुआ क्या जानते हो, ये सब स्क्वायर वेयर कहां से आ गया ना, हम हाथ से तो लिख रहे हैं ना, ये सब जो समझेगा नहीं वो सोचेगा क्या है चीजें, ये फोर है। ठीक है, चलो क्लास को लीव करो। और जो बाद में आया था उसका नाम क्या था, ओरिजित था ना, उसका रोल नंबर क्या था? 14। ओरिजित भाग भी गया, अभी आया लेट से और भाग भी गया। उसका जियो सर्वर कुछ डाउन चल रहा है इसलिए कनेक्ट नहीं हो पा रहा था, वो मुझे मैसेज किया था। ओ ठीक है, तुम लोग सभी मॉक टेस्ट दिए अपना?
सभी लोग दे दिए? यस मैम यस मैम कोई भी बचा नहीं तो कोई कोई नहीं दिया था मैम तो आज तो और एक है ना मॉक टेस्ट यस मैम आज तो आज दे दो ये पता नहीं चलेगा तब कैसे क्या होगा जब ऑनलाइन एग्जाम होगा ये मॉक टेस्ट देना जरूरी है क्योंकि मेथड तुम लोगों को पता चल जाए ना तो ठीक है हम क्लास अभी खत्म करते हैं और कल सभी लोग रहना मैंडेटरी नहीं तो कुछ भी समझ में नहीं आएगा स्टेटमैक में हम बता रहे हैं पूरा का पूरा स्टेटमैक में इतना स्कोरिंग पेपर है वो तुम जानोगे तो एक एक मिनट में प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा एक मिनट में नहीं मतलब पहले जो क्वेश्चन आता था 15 मार्क्स का क्वेश्चन इतना न्यूमेरिकल आता है उसमें से पूरा 5-7 मिनट में 15 मार्क्स आंसर कर पाओगे इतना इजी है समझो तो और समझो नहीं तो बहुत ही प्रॉब्लम तो ठीक है हम क्लास को ऑफ कर रहे हैं ठीक है चलो कल फिर से मिलते हैं